हेलो दोस्तों, कैसे हो। हमने एक कबूतर पकड़ा था, मैं आप लोगों को दिखा नहीं पाया। ये जो दुबाज कबूतर है, ये हमने पकड़ा था, जोन सा नीचे गिर गया। तो ये अब दिखा पा रहा हूँ मैं, जब मैं वीडियो नहीं बना पाया। तो ये देख सकते हो, बहुत ही लंबा और बहुत ही सोना कबूतर है। ये देख सकते हो कितना लंबा कबूतर है। ये बहुत शानदार कबूतर है। ये देख सकते हो, इसको भी उड़ाएंगे 2-3 दिन बाद। तो बाकी के सारे कबूतर उड़ाते हैं अभी। तो ये देखो, बाकी के सारे कबूतर हमने उड़ा दिए हैं। अब देखते हैं कि कितना टाइम उड़ेंगे ये। अभी बथेरा टाइम हो गया इन्हें उड़े हुए। तो अब देखते हैं कितने टाइम में उतर कर आते हैं, कितनी टाइमिंग है इनकी। तो मैं आप लोगों को ब्लॉग में बताऊंगा। तो आज का ब्लॉग यहीं एंड करते हैं। तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों।